हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आप सभी को मेरा नमस्कार, जय श्री राम। तो आज हमारे पास में वोल्टास का एसी आया, विंडो एसी। इसमें क्या दिक्कत है, जब हम एसी को चालू कर रहे हैं तो उसमें खड़खड़ की आवाज़ आ रही है। तो जब हमने इसे चेक करा तो इसकी पंखड़ी टूटी हुई है। पंखड़ी इसकी टूटने की वजह से एसी में खड़खड़ की आवाज़ आ रही थी। तो हम इसमें जो है आज इसकी पंखड़ी चेंज करेंगे, इसमें नई पंखड़ी डालेंगे। इसमें ये पंखड़ी लगी होती है पीछे की साइड में, जहाँ से हमारी गर्म हवा निकलती है एसी की। ये पंखड़ी वहाँ लगी होती है और इसमें जो अंदर ठंडी हवा फेंकता है उसमें एक यहाँ पे अलग से ब्लोअर लगा होता है, वो ब्लोअर अंदर हवा फेंकता है। तो इसमें जो आउटर साइड का ये जो पंखा है ब्लेड, ये टूट गए हैं। तो इसके हम ब्लेड चेंज करेंगे और इसमें कैसी आवाज़ आ रही है मैं आपको सुना देता हूँ अभी। उसके बाद हम इसे एसी को खोलेंगे। खोलने के लिए जो इसकी पंखड़ी चेंज करने के लिए हमें इसके यहाँ से पूरा पोर्शन खोलना पड़ेगा। और ये जो आपका हीटिंग कोयल है, इस हीटिंग कोयल को अलग करना पड़ेगा थोड़ा सा, तभी हमारी इसकी पंखड़ी चेंज होगी। तो मैं आपको दिखा देता हूँ सब कुछ। देखिए, ये इसकी पंखड़ी जो है टूटी हुई है, ये इसकी वजह से इसमें खड़खड़ की आवाज़ आ रही है। ये तो हम इसकी पंखड़ी को अब चेंज करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, इसकी ये जो पंखड़ी है ये यहाँ से टूटी हुई है, ये जिसकी वजह से जो है ये आवाज़ कर रहा है। ये देखिए, इसकी पंखड़ी यहाँ से ये टूटी हुई है। जो इसकी आउटर जो बॉडी है, ये जो अंदर का हिस्सा है, इसमें टकरा रही है ये। तो हम इसको खोलते हैं और इसको चेंज करते हैं। इसकी पंखड़ी चेंज करने के लिए जो है हमें इसके ऊपर के कवर खोलने पड़ेगा। इसके सारे पेज खोलेंगे हम। ये ऊपर इसमें पेज जो लगे होते हैं, 4 पेज लगे होते हैं इसमें। इन चारों पेजों को हम अलग कर लेंगे यहाँ से। इन पेजों को अलग करने के बाद जो है हमारा जो आगे का जो हिस्सा है, जहाँ से ठंडी हवा आती है, इस साइड के भी हमें ये थोड़े से पेज खोलने पड़ेंगे, क्योंकि ये जो इसका कवर है ऊपर का, ये आगे के बेस से जो है इसमें लॉक में फंसा होता है इसका कवर, इसलिए अलग नहीं होने का ये। तो इसके पेज खोलने के बाद हम इसको लॉक में से निकालेंगे, तभी हमारा ऊपर का कवर ये अलग होगा इस तरीके से। उसके बाद जो हमारी हीटिंग कोयल है, जाल, इसमें भी पेज लगे होते हैं, 2 राइट साइड में, 2 लेफ्ट साइड में और 2 बैक साइड में। तो इसमें 6 पेज ये लगे होते हैं। इन 6 पेजों को भी हम खोल के अलग कर लेंगे। उसके बाद जो है हमारा जाल अलग हो जाएगा बिल्कुल। ये साइड के पेज भी खोल लेते हैं हम, और पीछे जो पेज लगा इसको भी खोल लेते हैं, और हमारा जाल अभी फ्री हो जाएगा। तो हमने इसके पेज खोल के इसके कवर को अलग कर लिया। अब हमारे हीटिंग कंडेंसर के जो यहाँ पे पेज लगे हुए थे, हमने ये भी खोल दिया। अब इस कंडेंसर को जो है हमें इस तरीके से लॉक से अलग करना है। ये इसको जब अलग करेंगे तो विशेष रूप से ध्यान देना है इस साइड का, कि ये जो हमारे जो पाइप लगे हुए हैं, ये पाइप यहाँ से हमारे मुड़े नहीं और क्रैक ना हो, क्योंकि अगर ये जरा से मुड़ते हैं या क्रैक होते हैं तो हमारी गैस निकलने के चांसेस होते हैं। इसलिए इसको बहुत केयरफुली इसको अलग करना है। मतलब बिल्कुल अलग नहीं करना है, थोड़ा सा साइड में लेना है, ताकि हमारे को पंखड़ी खोलने के टाइम पे थोड़ी सी आसानी रहे। तो ये इस तरीके से अलग हो जाएगा हल्का सा, बस इतना अलग करना है हमें। अब हमें इसकी पंखड़ी खोलनी है। इस पंखड़ी में, इसमें विंडो एसी में कई पंखड़ी तो ऐसी होती है हमारी जिस पे यहाँ पे हमारी एलेंकी लगी आती है, जो एलेंकी से टाइट रहती है। कुछ पंखड़ी हमारी ऐसी होती है जिसमें हमारा नट लगा होता है, जैसे इसमें हमारा चूड़ी वाला नट लगा हुआ है यहाँ पर। तो हमें इसका नट खोलना है। नट खोलने के बाद ही हम इसको अलग कर पाएंगे। तो नट दिखने का नहीं है, क्योंकि वो थोड़ा सा अंदर गहराई में ग्रुप में होता है यहाँ पर। तो मैं आपको खोल के दिखा देता हूँ इसको। इसमें जो है हमारी 13 नंबर का नट लगा हुआ है, तो हम 13 नंबर की गोटी लगाएंगे इसमें। ये देखिए, 13 mm का। तो ये इसमें नट लगेगा, तभी हमारा खुलेगा ये। तो इसको जो है नट को खोलने के लिए जो है हमें यहाँ से शाफ्ट को और इस पंखड़ी को ऐसे पकड़ के रखना पड़ता है, ताकि हमारा जो है घूमे नहीं नट और हमारा खुल जाए। और इसको गोटी को हम एक साइड पकड़ के रखेंगे और इसको मोटर की जो शाफ्ट है इसको घुमाते रहेंगे, तो ये हमारा आराम से खुल जाएगा ये। तो इसका जो नट ये हमारा खुल गया बस। अब ये देखिए, इसमें ये नट लगा रहता है हमारा 13 नंबर का। ये नट आम नटों से थोड़ा अलग होता है, क्योंकि इसमें जो है अंदर एक रिंग लगी होती है, जिससे ये हमारा फिक्स होता है। जिसकी चूड़ी हम जहाँ पे ले जाके रोक देंगे ये वहीं फिक्स रहता है। इससे मतलब जब घूमता है स्पीड में तो ये फ्री नहीं होता, ये नट ये जाम हो जाता है। तो अब इस पंखड़ी को निकालेंगे। इस पंखड़ी को निकालने के लिए हमें यहाँ पे इस पर थोड़ी चोट मारनी पड़ेगी। तो हम हथौड़ी लेके इस पर चोट मार लेते हैं थोड़ी सी।
कई बार हमारी पंखड़ियाँ बिल्कुल जाम हो जाती हैं, जैसे ये इस टाइम बिल्कुल जाम है। इस तरीके से ये हमारा ब्लेड बाहर आ जाएगा। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ ब्लेड कहाँ कहाँ से टूटा हुआ था। देखिए एक तो इसका ये ब्लेड टूटा हुआ था और दूसरा इसका ये ब्लेड जो है यहाँ से आधा क्रैक था, जिसकी वजह से इसमें खड़खड़ की आवाज़ आ रही थी। तो हम इसमें जो है वोल्टास की ही इसमें पंखड़ी लगेगी है। तो हमारे पास में ये वोल्टास की नई पंखड़ी है, ये हम इसको लगाएंगे। अब एक चीज़ का हमें विशेष रूप से ध्यान रखना है, जब भी हम इसमें पंखड़ी लगाएंगे तो आप ये देखिए मोटर की जो शाफ्ट होती है उस पर ये कट का निशान होता है। एक ये पूरी राउंड होती है मगर एक जगह फ्लैट कट का निशान होता है ये। तो इस पंखड़ी में भी एक जगह फ्लैट होता है ये, तो हमें इसको फ्लैट के ऊपर ही लगाना है, नहीं तो ये पंखड़ी हमारी इसके अंदर जाने की नहीं है और ना ही सेट बैठने की। इनकेस अगर हम नट भी टाइट कर देते हैं तो हमारी स्लिप मार जाएगी। तो हमें इस चीज़ का ध्यान देना है। तो हमारा कट का निशान हम पंखड़ी में देख लेंगे, हमारा कट का निशान ये यहाँ पर है इस जगह पर। तो हम इसको ऊपर ही रखेंगे और शाफ्ट का भी ऊपर ही रखेंगे और इसको इसमें फिक्स कर देंगे। अब ये देखिए हमारी बड़ी आराम से चलेगी। अगर इनकेस हमारा कटिंग का निशान अलग हो जाता है, घूम जाता है, तो हमारी पंखड़ी भी जो है इसमें जाने की नहीं है। ये देखिए ये यहीं पे रुक जाएगी, इसलिए कटिंग पे ही हमारी पंखड़ी अंदर जाएगी और प्रॉपर फिक्स होगी। अब इसको पीछे की तरफ धकेलना है। तो आपने जो पंखड़ी हमारी टूटी हुई थी इसलिए तो हमने इसको लोहे वाले की तरफ से शॉट मारा था। अब जो है इसको हमारी नई पंखड़ी, तो हम लकड़ी का जो इसका बेत है इससे इसको ठोकेंगे ताकि हमारी पंखड़ी भी ना टूटे और काम भी हो जाए। तो ये हमारी पंखड़ी काफ़ी अंदर चली गई है, बाकी जो है वो हमारा नट इसको खींच के टाइट कर देगा। तो हम इसमें एक वाशर भी लगाएंगे। अब हमारी पंखड़ी बिल्कुल सेट आ गई है, जिस निशान से हमने वो निकाली थी उसी निशान पे ये आ गई है और ये प्रॉपर फिक्स हो गई है इसमें। मगर इसमें अब फिर भी हमें नट टाइट करना है जो हमने इसका खोला था। तो अब इसमें हम एक ये वाशर लगा देंगे सेफ्टी के लिए, ताकि जो हमारा जो उसके साइड की जो जगह है गैपिंग वो ख़त्म हो जाएगी। और ये नट इसका यहीं फिक्स कर देते हैं हम। अगर आपको कुछ और भी पूछना हो तो आप मेरे वीडियो पे कमेंट करके पूछ सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में मेरा मोबाइल नंबर भी है, अगर आप चाहें तो मोबाइल से कांटेक्ट करके भी पूछ सकते हैं। अब टाइट करने के लिए भी इसको हम वैसे यूज़ करेंगे जैसे हमने खोलने के लिए यूज़ करता है। शाफ्ट को घुमाएंगे और गोटी को पकड़ के रखेंगे, आराम से फिक्स हो जाएगा। और लास्ट में जो है हम गोटी से ही टाइट करेंगे इसको, जिससे कहते हैं एक तरह से फाइनल टच। फाइनल टच जो है हम गोटी से हाथ से ही टाइट करेंगे। तो ये हमारा टाइट हो गया है बिल्कुल। तो हम इसको एक बार घुमा के देखें कहीं हमारा टच तो नहीं कर रहा है। नहीं, ये कहीं पे भी अब टच नहीं कर रहा है। पंखड़ी टूटने के रीज़न क्या होते हैं? कई रीज़न होते हैं इसमें, मेन दो हैं। अगर सपोज हमारा एसी चलता हो कि इसके अंदर कुछ तिल्ली विल्ली गिर जाए, जैसे कबूतर ऊपर बैठते हैं जाल के उसके कवर के ऊपर आउटर पे, तो कोई तिल्ली विल्ली चल जाती है चलते टाइम पे, तो हमारा टूट जाता है ये। या जो हमारी मोटर है इसमें भी बुश लगे होते हैं, वो हमारे बुश जब घिस जाते हैं तो हमारी मोटर थोड़ी सी नीचे को डाउन हो जाती है, जिसकी वजह से हमारी पंखड़ी नीचे बेस पे टकराने लगती है और वो टूट जाती है। तो ये कारण होते हैं इसमें। और भी कई कारण है, कोई आपका चुइयाँ वगैरह घुस जाए या कुछ भी इस तरीके से टूटती हैं ये। तो अब हम इसको जो है प्रॉपरली दोबारा से वैसे ही फिक्स कर देंगे जिस तरीके से हमने इसको खोला था। बहुत ही स्लोली इसके जाल को भी बिठाना है, विशेष रूप से ध्यान रखना है इसका, ये पाइप जो होते हैं हमारे, क्योंकि अगर ये हमारे क्रैक हो गए या मुड़ गए तो गैस लीकेज की संभावना ज़्यादा हो जाती है। तो हम इसको जो है वापस पेस्ट लगा के इसके बेस को टाइट कर देंगे। तो हमने इसके पेच वगैरह सब कर दिए हैं। अब इसके जो ऊपर का कवर है ये वाला, ये कवर इसको लगाने से पहले एसी को हम चला के देखेंगे कि हमारी ब्लेड कहीं अड़ तो नहीं रहा। पहले तो हम ऐसे नॉर्मली चेक कर लेंगे कि हमारा ब्लेड कहीं अड़ तो नहीं रहा, उसके बाद हम इसको चला के देखेंगे, क्योंकि जब हमारा फैन स्पीड में चलता है तब अलग फ़र्क पड़ता है। तो हम इसको अब चला के देख लेंगे पहले ऐसे ही। इसकी वायर लगा देते हैं एसी की, इसके एमसीबी को ऑन करते हैं।
देखिए मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था इसमें कैसे साउंड आ रही थी, अब इसमें बिल्कुल भी साउंड नहीं है। तो इसकी साउंड की जो दिक्कत थी वो हमारी पंखड़ी की वजह से थी, जो बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। तो इस तरीके से अगर दिक्कत आती है तो आप सबसे पहले अपने एसी की पंखड़ी चेक करिए कि उसकी पंखड़ी कोई टूट तो नहीं रही है। अगर पंखड़ी टूट रही है तो अगर आप बदल सकते हैं तो बदल लीजिए, नहीं तो मिस्त्री को बुला के आप बदलवा लीजिए। तो ये थी आज की वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और नीचे सब्सक्राइब के बटन को प्रेस कर दीजिए। जय हिंद, जय भारत।